तो हेलो दोस्तों, आज के इस क्लास में मैं आपको साउंड ऑफ आई का उच्चारण वाले शब्द को बहुत ही आसानी तरीका से पढ़ाने वाला हूँ। इस क्लास में आपको इंग्लिश पढ़ने नहीं आता है तो मैं इस क्लास में आपको इंग्लिश पढ़ना और लिखना सिखाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर है आई मिस मैं। दोस्तों आप लोग मेरे साथ ही पढ़िएगा, ठीक है। मैं बहुत ही आसानी तरीका से इस क्लास में मैं आपको पढ़ाना वाला भी हूँ और लिखवाने वाला भी हूँ, ठीक है। आई टी इट मीन्स यह। आई एन इन मीन्स मैं, अंदर। आई एस इज मीन्स है। आई एस इज मीन्स है। आई एफ इफ मीन्स अगर। आई एच एस हिज मीन्स उसका। के आई एन जी किंग मीन्स राजा। बी आई जी बिग मीन्स बड़ा। पी आई जी पिग मीन्स सुअर। डी आई जी डिग मीन्स खोदना। एफ आई जी फिग मीन्स अंजीर। एस आई टी सिट मीन्स बैठना। पी आई टी पिट मीन्स गड्ढा। दोस्तों आगे भी शब्द है, हम उसे भी पढ़ेंगे, ठीक है। आर आई एन जी रिंग मीन्स अंगूठी। बी आर आई एन जी ब्रिंग मीन्स लाना। तो दोस्तों मैं इसे रीडिंग करके पढ़ाने वाला भी हूँ, डायरेक्ट पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। और मैं आपको इसका बेल का जो होता है ना, बेल मीन्स क्या होता है उसका भी माना आपको समझा दूंगा इस क्लास में, ठीक है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ब्रिंग मतलब होता है लाओ। ये मतलब होता है एक। बेल मतलब होता है घंटी। आई मीन्स होता है मैंने। डिग मीन्स होता है गड्ढा। ए मीन्स होता है एक, ठीक है। पीट मीन्स होता है खोदा। इट मतलब होता है यह। इस मतलब होता है, ठीक है। हर मतलब होता है उसकी। रिंग मतलब होता है अंगूठी, ठीक है। ही मतलब होता है वह। सीट मतलब होता है बैठे। इन मतलब होता है अंदर, ठीक है। वी मतलब होता है हम। कैन मतलब होता है सकते। सिंग मतलब होता है गा। सॉन्ग मतलब होता है गाना, ठीक है। इट मतलब होता है यह। इस मतलब होता है। बिग मतलब होता है बड़ा। पिग मतलब होता है शुअर, ठीक है। अब मैं आपको इसको डायरेक्ट पढ़ना सिखाऊंगा, ठीक है। मैं आपको लिख के और बता दूंगा, ठीक है। जैसे किंग ए बेल एक घंटी लाओ। आई डिग ए पिट मैंने एक गड्ढा खोदा। इट इज हर रिंग। दोस्तों आप लोग मेरे साथ ही पढ़िएगा, ठीक है। यह उसकी अंगूठी है। ही सिट इन वह अंदर बैठे। वी कैन सिंग ए सॉन्ग हम गाना गा सकते हैं। इट इज ए बिग पिग यह एक बड़ा शुअर है। दोस्तों मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ के आई टी ई कैट। दोस्तों वीडियो अच्छा तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर देना। तो मिलते हैं।